कितना सुहाना दिन है। चलो बेबी जल्दी खाना शुरू करो नहीं तो ठंडा हो जाएगा। हाँ हाँ गरम गरम रोटी मस्त खाऊंगा। ओह जल्दी जाना पड़ेगा। ओ बारह मिला धोना पड़ेगा। कितना ठंडा पानी है मामा। अब जाके मस्त रोटी खाऊंगा। इतने सारे मक्खी आ गए खाने भी नहीं देते। अरे एकदम से पेट में दर्द कर रहा है, क्या हो गया? मेरा भी पेट खराब हो गया। मेरा तो जोर में दर्द कर रहा है पापा। ओहो यहाँ से गया था मक्खी, इसका कुछ तो करना पड़ेगा। टॉयलेट बनाऊंगा, ठेकेदार को कॉल करता हूँ। ठेकेदार भाई मेरे लिए टॉयलेट बना दो ना प्लीज। अच्छा टॉयलेट बनाना है, मैं सब सामान लेके आता हूँ अभी, ठीक है? जल्दी आइएगा प्लीज, हालत खराब है हमारा। ठीक है ओके।
मस्त आलेख बनाया आपने। ओह, शावर भी लगाया आपने। कितना मस्त टॉयलेट बना है मम्मी। मैं तो अंदर जाऊंगा। मैं तो शावर में जाऊंगा। कितना ठंडा पानी है। कितना मजा आ रहा है मम्मी। कौन है रे? ओके ओके लेट्स गो।
खूब मौज कर रहे थे ना। ओके ओके Okay. Okay, let's go. Hey, what happened? 人家人都不懂那个么的。 Yeah. Okay. Here we go.
बहुत बहुत शुक्रिया मेरे दोस्त Okay. La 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 la. Hey, what happened? Hey, what happened? Okay. Aha. हेलो इन्हें ट्रैक्टर इन्हें लेके आने में शिकलें टिकट ओह ओके ओके हेलो इन्हें मार्केट शूट कर रहा है फिर मैं चिता है ओके गुरु